जय गौ माता जय गोपाल। आज बंजारा की ढाणी क्षेत्रपाल में एक गोमाता का सींग टूटने की खबर मिली। तत्पश्चात गोरक्षक वहां पहुंचकर गोमाता जो कि दर में थी उसका डॉक्टर की सहायता से इलाज किया। बेजुबानों का सहारा नैनाक गोरक्षा दल। जय गौ माता जय गोपाल। हिंदू होगा जो गौआ का साथ निभावेगा। यो कालू कुड़ल भोले बाबा रे किस किस